ये बताओ, आज का सवाल ये है कि कौन सी ऐसी चीज है जो कि जमीन पर पैर नहीं रखती है। जमीन के ऊपर में ऊपर ऊपर सकती है। ऐसी कौन सी चीज है? बता सकती है? नहीं, उत्तर पता। आप बताओ इसका उत्तर। आपने सवाल किया तो आपको पता होगा। इसका उत्तर ये है हरियल। हरियल एक पक्षी होता है जो जमीन पे पैर कभी नहीं रखता। अगर वो पैर रखेगा तो लकड़ी साथ में लेकर पैर रखता है। आप गूगल करके वीडियो भी देख सकते हैं। वो तो तोता भी होता है ना। तोता माना चोत कभी भी नीचे लकड़ी लेके